السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن القمطبن وقاص الليسي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه البخاري في صحيحه في كتاب الأيمان والنذور. محترم سامعین کرام، صحیح البخاری کتاب الایمان و نزول حدیث نمبر 6689 یعنی 6689 نمبر کے صحیح البخاری کی یہ روایت ہے. اور ہم آپ کو بتلا دیں کہ یہ جو روایت ہے اسی روایت سے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح البخاری کا آغاز بھی کیا ہے، یعنی حدیث نمبر 1 صحیح البخاری حدیث نمبر 1 حدیث ہے کہ علقمہ بن وقاص اللیسی، یہ تابعی ہے، یہ کہتے ہیں کہ میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو روایت کرتے ہوئے سنا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک اعمال نیت کے ساتھ ہی ہے، یعنی عمل یا اعمال نیت کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں. آگے فرمایا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، ہر آدمی کو وہی ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے، ہر آدمی کو وہی ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. آگے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرتا ہے تو گویا وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہی ہجرت کر رہا ہے. اور آگے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا، اور اگر کوئی آدمی دنیا کے لیے ہجرت کرتا ہے، دنیا کی طرف ہجرت کرتا ہے تو وہ اس کو پا لیتا ہے. اور آگے فرمایا عَوِمْ رَأَتِمْ يَتَزَوَّجُهَا، اور اگر کوئی آدمی کسی عورت کے لیے ہجرت کرتا ہے تو وہ اس سے شادی کر لیتا ہے. فہجرتہ الی ما ھاجر الیہ، تو گویا اس نے جس چیز کے لیے ہجرت کی اس کو وہی چیز، اسی چیز کے لیے اس نے ہجرت کیا. محترم سامعین کرام، یہ جو حدیث ہے اور حدیث کے ترجمہ کو اور اس کے مختصر مفہوم کو جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا، اس پر جب ہم غور کرتے ہیں تو اس حدیث سے سب سے پہلی بات جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ عملوں کے لیے نیت شرط ہے، عملوں کے لیے نیت شرط ہے، لہذا ہم کوئی بھی عمل انجام دیں نیت کے ساتھ ہی انجام دیں. سامعین کرام، اس حدیث کے اوپر آپ غور و فکر کریں گے اور اس حدیث کے معنی اور مفہوم کو اپنے ذہن کے اندر پھر سے آپ لائیں گے تو ہمیں جو دوسری بات پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ کوئی بھی عمل نیت کے مطابق ہی معتبر ہوتا ہے، کوئی بھی عمل نیت کے وجہ سے ہی معتبر ہوتا ہے. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم کوئی بھی عمل انجام دیں یا کوئی بھی عبادت کریں تو اس کے لیے اچھی نیت کو اپنے دل کے اندر رکھیں، بری نیت سے، خراب نیت سے، بیکار نیت سے بالکل دور رہیں. سامعین کرام، یہ جو حدیث ہے اور حدیث کے پورے مفہوم اور ترجمہ کو جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اس کو پھر سے آپ ذہن میں لائیے تو ایک بات اور سمجھ میں آتی ہے، وہ یہ کہ ایک ہی عمل ہے اور اس کو انجام دینے والے مختلف لوگ ہیں، تو ان مختلف لوگوں کی الگ الگ نیتوں کی وجہ سے اس عمل کا اجر اور اس کا بدلہ اور اس کی جزا یہ مختلف ہوتی ہے، بدلتی رہتی ہے. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ایک آدمی ہجرت کرتا ہے، ہجرت کرتا ہے، ہجرت کرنا سمجھتے ہیں، ہجرت کرنا مثال کے طور پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام پہلے مکہ میں تھے، ہجرت کر کے کہاں آئے، مدینہ کے اندر آئے، یہ ہجرت کرنا ہوا. مثال کے طور پر ایک آدمی جیسے کہ میں ہی، میرے ہی مجھ کو ہی لے لیجیے،
मैं बिहार का रहने वाला, लेकिन मैं कहाँ आकर के बस गया, चित्तौड़ के अंदर, है ना। तो ये भी हिजरत हुआ। तो ये जो हिजरत है, अगर कोई आदमी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमाबरदारी के लिए हिजरत करता है, तो गोया वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमाबरदारी के लिए हिजरत किया, और उसका ये जो अमल होता है एक मकबूल इबादत होता है। सहाबा इकराम हिजरत करके आए, मक्का में थे, मक्का में उनका घर भी, उनके परिवार भी, उनका कारोबार भी, उनकी आस्ती और जायदाद भी, लेकिन उन तमाम चीज़ों को छोड़ा किसके लिए? अल्लाह तबारक व तआला के दीन के लिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए, अल्लाह तबारक व तआला की रजामंदी और खुशनूदी के लिए। लिहाजा उन्होंने जो हिजरत किया वो हिजरत मकबूल इबादत है। लेकिन एक आदमी अपने घर को छोड़ता है, अपने वतन को छोड़ता है और किसी दूसरे मकाम पर आकर के रहता है, मकसद क्या होता है? फाइनेंशियली अपने आप को मजबूत करेंगे, कारोबार के हिसाब से जरा मजबूत बनेंगे, अच्छा पैसा कमाएंगे। जायज है लेकिन इबादत नहीं है। जायज को है लेकिन इबादत नहीं है। एक ही अमल है, उन्होंने भी अपने मकाम को छोड़ा, ये भी अपने मकाम को छोड़ रहे हैं, लेकिन किस चीज के लिए? दुनिया के लिए। जायज तो है लेकिन मकबूल इबादत नहीं है। इसी तरह से एक आदमी अपने एक मकाम पर रहता है, उस मकाम को छोड़ करके वो दूसरे मकाम पर आता है, मकसद क्या होता है? किसी औरत से शादी करने के। बहुत सारे लोग किसी और वतन के होते हैं लेकिन आकर के किसी और वतन में बसते हैं, क्या मकसद होता है? यहाँ की औरत से शादी करके यहाँ बस जाएंगे। तो क्या होता है वो हिजरत? हिजरत तो होती है, जायज तो है लेकिन मकबूल इबादत नहीं है। तो एक ही अमल है, अलग अलग नियत है, नियतों की वजह से क्या हुआ? उसके अजर सवाब में और जजा और बदले में फर्क हो गया, इख्तलाफ हो गया। हदीस के ऊपर आप गौर फिक्र करेंगे तो यही बात पता चलती है। जो रमजान का रोजा है, अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो बंदे इबादत अंजाम देते हैं, उन इबादतों में से रमजान का रोजा एक अहम तरीन इबादत है, और ये इबादत भी नीयत के मुताबिक ही मुतबर होगी। एक रोजेदार जिस नीयत से रोजा रखेगा, वही नीयत के मुताबिक उसको अजर और बदला मिलेगा। लिहाजा रोजेदार के लिए जरूरी है कि जब वो नीयत करे रोजा रखने की, तो खालिस अल्लाह को राजी करने के लिए, और कोई नीयत नहीं होनी चाहिए। अगर रोजा वो रखता है, हदीस पर आप गौर करेंगे तो यही बात पता चलती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? जो आदमी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमाबरदारी के लिए हिजरत करता है, तो गोया वो अल्लाह और उसके रसूल के लिए ही हिजरत करता है। लेकिन एक आदमी अगर दुनिया को कमाने के लिए हिजरत करता है, किसी औरत से शादी करने के लिए हिजरत करता है, तो जिस चीज के लिए उसने हिजरत किया वही उसको मिलेगा। लिहाजा एक रोजेदार अगर रोजा रखता है, उस रोजेदार के लिए जरूरी है कि रोजा रखने से पहले अपनी नीयत को वो बिल्कुल दुरुस्त करे, खालिज करे कि वो अल्लाह के लिए रोजा रखा है, अल्लाह को राजी करने के लिए रोजा रखा है। उस आदमी को ऐसा हरगिज नहीं करना चाहिए, या ऐसा हरगिज नहीं सोचना चाहिए, या ऐसी नीयत हरगिज नहीं होनी चाहिए कि हम रोजा रखेंगे तो दिन भर जरा भूखे रहेंगे तो हमारी सेहत जरा अच्छी हो जाएगी। दुनिया में बहुत सारे लोग इसलिए भी रोजा रखते हैं कि दिन भर भूखे रहेंगे। मेडिकल साइंस ने भी प्रूव किया है कि दिन भर आदमी भूखा रहे तो उसकी सेहत अच्छी होगी, तो हमारी सेहत अच्छी हो जाएगी, ये नीयत हरगिज ना करे। या फिर दिन भर रोजा रहेंगे तो हमारा खाना और माल बच जाएगा, ये भी नियत ना करें। या लोगों को दिखाने के लिए रोजा रखे, बड़ा रोजा रखता है, या दुनिया कमाने के लिए और नाम कमाने के लिए रोजा ना रखे, क्योंकि ये ऐसी नियतें हैं जिन नियतों से रोजा बिल्कुल बर्बाद हो जाता है। रोजे का कोई महत्व नहीं होता है, रोजे की कोई वक्त नहीं होती है। लिहाजा एक साइन के लिए, एक रोजेदार के लिए जरूरी है कि रोजा रखने से पहले वो अपनी नीयत को दुरुस्त करे, और ये दिल में नियत करे कि हम अल्लाह को राजी करने के लिए रोजा रखें। मोहतरम सामने निकला, इस हदीस के अंदर खालिस नीयत की बात हुई है। तो किसी भी अमल को अंजाम देने के लिए जो हम नीयत करते हैं, उस नीयत का जो मौका और महल होता है, उसका जो मकाम होता है, वो अमल के अंजाम देने से पहले, अभी नमाज पढ़ने जाएंगे पहले नीयत, या नमाज के अंदर जाकर के नीयत, नमाज के अंदर जाकर के तो नीयत नहीं होगी, पहले नीयत करना है। लिहाजा एक रोजेदार के लिए जरूरी है जब वो रोजा रखना चाहे तो रोजा रखने से पहले वो नियत करे,
रोजा रखने से पहले दरमियान में नहीं, अब फजर में ही उठा, फजर से पहले उठा, क्या नियत है? सहरी करेंगे, नियत होगी अल्हम्दुलिल्लाह, अलग से कोई नियत करने की जरूरत नहीं। हर दिन लगातार वो रोजा रख रहा है, एक महीने का रोजा रखेगा, रोजी की नियत पर ही वो रहे, अब हर दिन उठेंगे सहरी करेंगे, पूरे दिन रोजा रखेंगे, इफ्तार करेंगे, रात में क़ियामुल्लैल पढ़ेंगे, फिर सो जाएंगे, फिर उठेंगे, फिर सहरी करेंगे, ये नियत होगी। लेकिन ऐसा कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक आदमी रोजा रख रहा है लेकिन शरीयत उज़्र की वजह से उसको रोजा छोड़ना पड़ता है। अब जब उसने रोजा छोड़ा शरीयत उज़्र की वजह से और उस उज़्र के खत्म होते ही दोबारा अगर वो रोजा रखना चाहता है तो रोजा रखने से पहले वो नियत कर रहे, लगातार रोजा रख रहा है तो हर दिन रोजे की नियत पर है, लेकिन दरमियान में क्या हुआ, बीमार पड़ गया, सफर में चला गया, दीन माए और बहने ही उनको मेंस्ट्रुअल पीरियड याद आ गया या नफास हो गया, अब जब हैज़ नफास खत्म हुआ या सफर खत्म हुआ या बीमारी खत्म हुई, कल से अब रोजा रखना है तो फजर के वक्त दिल में नियत हो जाना चाहिए फजर से पहले ही कि हमको रोजा रखना है। ऐसा नहीं कि आदमी पहले सहरी खा लिया और बाद में नियत करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई भी नियत अमल करने से पहले, अमल करने के बाद या बीच में नहीं, कर्म सामने कर्म, ऐसी गलती कभी नहीं करनी चाहिए। यहां पर एक बात और हम बता देते हैं बहुत ही गौर फिक्र के साथ और बिल्कुल ऑथेंटिक, कि नियत जो कहते हैं ना वो दिल के पुख्ता इरादे को, नियत का मतलब क्या होता है, दिल का पुख्ता इरादा। हमने भी बताया था कि एक आदमी को रोजा रखना है, रमजान मुबारक में वो दाखिल हो चुका है, कल उसको रोजा रखना है, अब वो क्या करता है, सहरी के वक्त उठता है, उठ करके सहरी खाता है, यही इरादा है, यही नियत है। नियत कहते हैं दिल के पुख्ता इरादे को, दिल के पुख्ते इरादा के साथ नियत करना, इसी को नियत कहा जाता है, दूसरा कुछ भी नियत नहीं है। कुछ लोगों का जुबान से नियत करना या ये कहना फजर से पहले सहरी के वक्त बिसौमिन फदिन नवैतु मिन शहरि रमजान, ये जो पढ़ते हैं नजदीक, ये जो दुआ पढ़ते हैं और कहते हैं कि जुबान से बोलना और ये जरूरी है, हम आपको बता दें कि ये मनगढ़ंत है, ये बनावटी है, कुरान से और हदीस से इसको कोई ताल्लुक नहीं है, कोई लगत नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। ये जो जिक्र लोग करते हैं और सिखाते भी हैं, अपने इश्तिहारों में देते भी हैं, बाज़ाब्ता बाज़ जगहों पर माइक से अनाउंसमेंट भी करते हैं कि सहरी के वक्त जब उठो तो क्या कहो, बिसौमिन फदिन नवैतु मिन शहरि रमज़ान, हम आपको बता दें कि ये झूठ है, ये बातिल है, ये मनगढ़ंत है। नियत कहते हैं दिल के इरादे को, आपने दिल से इरादा कर लिया बस नियत हो गई, जुबान से इरादा कर रहे हैं, अगर ये दुरुस्त होता प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरूर किया होता, अगर ये दुरुस्त होता कुरान में इसका जिक्र जरूर होता, अगर ये दुरुस्त होता सहाबाए किराम ने इसके ऊपर अमल जरूर किया होता, लेकिन इसका सबूत ना तो कुरान करीम में है ना ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखने के लिए इस दुआ को पढ़ा और ना ही सहाबाए किराम ने इस दुआ को पढ़ा, तो समझ लीजिए कि ये बातिल है, मनगढ़ंत है। अगर कोई आदमी ऐसा अमल करता है तो याद रखिए कि ये बिदअत है, ये सुन्नत नहीं है, ये बिदअत है। इस पर अमल करने से अजर व सवाब तो हरगिज़ हरगिज़ नहीं मिलेगा, अलबत्ता इस पर अमल करने से बंदा गुमराही की तरफ चला जाएगा, सवाब नहीं मिलेगा, गुनाह जरूर मिल जाएगा। लिहाजा अगर रोजा रखना है तो नियत कीजिए, नियत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं, जुबान से नियत करना शर्की एतबार से बिदअत है, ये सुन्नत बिल्कुल नहीं है। अल्लाह ताला हम तमाम को नेक तौफीक इनायत फरमाए, आमीन।